अस्सलाम फ्रेंड्स, कैसे हैं सब दोस्त? खैरियत से माशाल्लाह। आज आपके लिए लेके आए हैं मुंद्रे कक्के, बड़े ज़बरदस्त और ख़ूबसूरत एक नंबर क्वालिटी में माशाल्लाह, नकोड़े में एक नंबर क्वालिटी और ज़बरदस्त चीज़ें आप सब भाइयों के लिए लेके आए हैं। और नारी फार्म मंडी से इंशाल्लाह बेहतरीन चीज़ें लेके आए आज आपके लिए माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें हैं और इनका वेट माशाल्लाह इस टाइम भी 1.5 मन के करीब है। सो माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें, आउट क्लास चीज़ें इंशाल्लाह। और भी मुंद्रे हैं मेरे पास, वीडियो आप एंड तक देखें तो आपको इंशाल्लाह मज़ा आएगा। बेहतरीन चीज़ें और एक से बढ़ के एक मुंद्र है माशाल्लाह। एक 2 दांत है ये वाला मुंद्रा जो है ना 2 दांत है, ठीक है। क्वालिटी देखें इस माशाल्लाह मुंद्रे की, नकोड़ा देखें माशाल्लाह, हाइट ये देखें, नाक। एक साल इसकी खिदमत की जाए ना, ये मुंद्रा तकरीबन 70 किलो के करीब है, 1.5 मन से भी ऊपर है ये वाला। और ये वाला कोई 60 डेढ़ मन के करीब है ये वाला। बहुत ही प्यारी चीज़ है। ये खीरा है, दांत दिखा बिलावन और तो दिखा रहा है। ये वाला खीरा है और ये वाला 2 दांत है, जितने दांत दिखा रहा है ये वाला 2 दांत है माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें, क्वालिटी नंबर 1 में माशाल्लाह जोड़ी है। और अल्हम्दुलिल्लाह भैयों के लिए बेहतरीन चीज़ें। और ये जोड़े इंशाल्लाह फ़ाइनल प्राइस आपको बता देता हूँ, 75,000 के 75,000 के फ़ाइनल मिल जाएंगे आपको। ये जोड़ा डिमांड इनकी 50 45 हज़ार डिमांड करते हैं, लेकिन दे रहे हैं फ़ाइनल 75,000 रुपये की जोड़ी। अकबर साहब ये देखें माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें, खूबसूरत क्वालिटी में एक नंबर नकोड़ा। चेक करें, चीज़ें देखें, क्वालिटी माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें माशाल्लाह। जितनी भी तारीफ़ की जाए कम है इनकी। ये 1 साल खिदमत करें इनकी माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें बन जाएंगी। ये देखें नकोड़ा देखें इस मुंद्रे बड़े वाले का, जो अकेला लेगा ये बड़े वाला मुंद्रा 45,000 रुपये का है। जोड़ी लेंगे उसके लिए 75,000 की फ़ाइनल मिल जाएगी माशाल्लाह। ये हाइट भी देखें, इनकी लंबाई, खूबसूरती, मुँह और का बिलावल तो घंटे था। ये देखें माशाल्लाह, इस तरह की चीज़ें हमारे पास होती हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आप भी आएँ हमारे फार्म पे विज़िट करें, और भी मुंद्रे आपको दिखाते हैं माशाल्लाह। बहुत ही अच्छी चीज़ें, क्वालिटी वाले जानवर माशाल्लाह मेरे पास होते हैं जी। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, ये देख सकते हैं माशाल्लाह 5 बिल्कुल मुंद्रे VIP कक्के कजरे मुंद्रे एक नंबर क्वालिटी में माशाल्लाह ये बच्चे आ रहे हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह एक बंदे को दिए थे मैंने और सौदा भी डाना हो गया था, उसके साथ सारी सेटिंग हो गई थी। उसको मैंने ये 13.5 के हिसाब से दिए थे और पेमेंट उसने नहीं भेजे। 2 दिन मैंने ऐसे रोक लिए। अब दोबारा इनकी वीडियो लगा रहा हूँ इंशाल्लाह। जो भी दोस्त रहना चाहते हैं उसी 13.5 के हिसाब से फ़ाइनल प्राइस इंशाल्लाह दे देंगे। ये 2 महीने के करीब बच्चे हैं माशाल्लाह, बहुत ही प्यारे और खूबसूरत नकोड़े में आपके सामने नज़र आ रहे हैं। बिल्कुल एक नंबर चीज़ें और हीरे, इसी नस्ल के बच्चे हैं। जो नस्ल आपको पहले दिखाई है वीडियो में इंशाल्लाह उसी नस्ल के सेम है। और अल्हम्दुलिल्लाह ये बहुत ही प्यारी चीज़ें, ओरिजिनल चीज़ें माशाल्लाह ये है। ये आप देख सकते हैं, क्वालिटी देखें बच्चों की माशाल्लाह एक नंबर क्वालिटी। अगर जो भी दोस्त रहना चाहता है 13.5 के हिसाब से ये आपको 500 मुंद्रे मिल जाएंगे माशाल्लाह। कक्के भी हैं और कजरे भी हैं माशाल्लाह, ये देख सकते हैं एक नंबर क्वालिटी। बहुत ही प्यारे बच्चे ये 500 और अल्हम्दुलिल्लाह चारू हैं, घास मास चरते हैं माशाल्लाह। बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ें हैं और इनकी हाइट भी देख सकते हैं माशाल्लाह। लंबी टांग वाले बच्चे माशाल्लाह, हाइट लंबाई और सारा कुछ माशाल्लाह ओके है। और बिल्कुल गारंटी साफ़ सुथरी चीज़ है माशाल्लाह, बहुत ही ज़बरदस्त और एक नंबर क्वालिटी। मोहम्मद सजावल गोट फार्म, डेरा गाजी खान। इंशाल्लाह एक बार सजावल गोट फार्म पे आप विज़िट करें सो अल्हम्दुलिल्लाह आपको एक नंबर क्वालिटी जानवर मिलेंगे और एक से बढ़ के एक मिलेंगे। ये देख सकते हैं मेरे पास अबलक प्रिंट भी हैं, अभी राजनपुरी भी है, बड़े मुंद्रे भी हैं, छोटे नाची बच्चे भी हैं। सो अल्हम्दुलिल्लाह जो भी दोस्त आना चाहता है हमारे फार्म पे विज़िट करो, एक से बढ़ के एक जानवर आपको भी मिलेंगे और कम प्राइस में इंशाल्लाह आपको जानवर देंगे। ये आप देखें बहुत ही प्यारी चीज़ें और एक से बढ़ के एक बच्चा, क्वालिटी वाले जानवर है माशाल्लाह। 500 बच्चे बहुत ही प्यारे और ख़ूबसूरत हसीन तरीन बच्चे माशाल्लाह। ये इनके माशाल्लाह 6 माह के बाद इनकी अच्छी खिदमत की जाए तो एक एक मुंद्रा इन जैसा बनेगा और आराम से 50-60 हज़ार का सेल होगा। ये कोई प्राइस आपको ज़्यादा नहीं बताई मैंने, बिल्कुल नॉर्मल प्राइस में आपको दिए हैं ये जानवर। 500 मुंद्रे बहुत ही प्यारी और आला चीज़ें हैं माशाल्लाह।